आप सभी को प्रणाम करती हूँ और अपने आराध्य के श्री कृष्ण भगवान के चरणों में एक सवैया प्रस्तुत करती हूँ, सुनिएगा आप सभी। पंख मयूर सजो सिख पे आरु कानन हेम सजे बनवा, सुनिएगा एक वृंदावन का दृश्य प्रस्तुत कर रही हूँ, सुनिएगा। पंख मयूर सजो सिख पे आरु कानन हेम सजे बन बाली, मोहक रूप छटा भीराम हुई छवि सुख धाम निराली, बाल सखा संग खेल रहे, बाल सखा संग खेल रहे, नट नागर खूब बजावत ताली गाए चरा चरावत गोकुल में करते नित है ब्रज की रखवाली। बहुत बहुत आभार। और लखनऊ विश्वविद्यालय की छात्रा हूँ, माँ हिंदी को चार पंक्तियां समर्पित करती हूँ, हिंदी से पीएचडी स्कॉलर पीएचडी में एडमिशन लिया है। आप सभी सुनिए। हृदय के हर्ष अनुभव वेदना का सार है हिंदी, हृदय के हर्ष अनुभव वेदना का सार है हिंदी, हमारी साधना का दिव्यतम उपहार है हिंदी, हमारे राष्ट्र की और धर्म की पहचान है इससे, हमारे राष्ट्र और धर्म की पहचान है इससे, जगत में प्रेम के अध्याय का विस्तार है हिंदी, जगत में प्रेम के अध्याय का विस्तार है हिंदी। आदरणीय नीरज भैया अभी अपने देश भारत वर्ष पर बहुत अच्छे अच्छे छंद सुना रहे थे, मैं एक मुक्तक सुनाती हूँ, आप सभी सुनिएगा। यूं ही अविरल हमेशा माँ गंगा रहे, यूं ही अविरल हमेशा माँ गंगा रहे, शांत हो राष्ट्र कोई न दंगा रहे, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, हो मेरा ये वतन प्रेम का एक चमन, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे, सबसे ऊंचा ये अपना तिरंगा रहे। आप सभी को अपने चार चार मुक्तकों से जोड़ती हूँ, सुनिए। रात भर दो नयन झिलमिलाते रहे, रात भर दो नयन झिलमिलाते रहे, प्रीत की वेदना को सुनाते रहे, बात हमने न की हम रहे मौन पर, बात हमने न की हम रहे मौन पर, गीत को दो अधर गुनगुनाते रहे, गीत को दो अधर गुनगुनाते रहे। एक प्रेम का मुक्तक समर्पित करती हूँ, सुनिएगा। प्रेम के रंग में मैं ढलूं तुम ढलो, प्रेम के रंग में मैं ढलूं तुम ढलो, प्रेम संवाद को मैं सुनूं तुम सुनो, प्रेम होगा अमर अपना सदियों तलक, प्रेम होगा अमर अपना सदियों तलक, प्रेम की सारथी मैं बनूं तुम बनो, प्रेम की सारथी मैं बनूं तुम बनो। दो मुक्तक आपको अलग लगे सुनाती हूँ, सुनिएगा।
और इस मुक्तक की भूमिका में मुझे बस इतना कहना है कि एक प्रेमिका, एक नायिका जो कि अपने प्रेमी को हर जगह ढूंढती है, पर जहां ढूंढना चाहिए वहां नहीं ढूंढती। आप सुनिए। फलक के चांद तारों में सितारों में तुम्हें ढूंढा, फलक के चांद तारों में सितारों में तुम्हें ढूंढा, जमी से आबशारों में नजारों में तुम्हें ढूंढा, मेरे दिल में नहीं हो तो कहीं भी तुम नहीं जाना, मेरे दिल में नहीं हो तो कहीं भी तुम नहीं जाना, मगर मैंने हमेशा ही बहारों में तुम्हें ढूंढा, मगर मैंने हमेशा ही बहारों में तुम्हें ढूंढा, धरा हूं मैं मगर चाहूं तो अंबर बन भी सकती हूं, क्या बात है, धरा हूं मैं मगर चाहूं तो अंबर बन भी सकती हूं, मैं एक छोटी नदी हूं पर समंदर बन भी सकती हूं, मेरी हर एक दुआओं में तेरा ही जिक्र है शामिल, मेरी हर एक दुआओं में तेरा ही जिक्र है शामिल, तेरे बिगड़े नसीबों का मुकद्दर बन भी सकती हूँ, तेरे बिगड़े नसीबों का मुकद्दर बन भी सकती हूँ। एक मुक्तक से आपको जोड़ती हूँ, सुनिएगा। तुमने हमको कांटे सौंपे, हमने तुमको गुल सौंपा था, तुमने हमको कांटे सौंपे, हमने तुमको गुल सौंपा था, अपने मन की मधुर तानिया यूं कह लो कि 12:30 बजे एक बज रहे हैं और आप सभी कविता सुन रहे हैं, आप सभी को प्रणाम और आप अपने लिए तालियां बजाइए। इतनी रात में अभी तक इतनी और इतनी तादाद में आप सभी बैठे हैं। मैं एक गीत सुना करके अपनी वाणी को विराम दूंगी, सुनिएगा। और इस गीत की भूमिका में मुझे बस इतना कहना है कि जहां पीड़ा की अधिकता, जहां दर्द की अधिकता ज्यादा होती है, वहां गीत की उत्पत्ति होती है। सुनिएगा। पीर की संवेदनाओं का, पीर की संवेदनाओं का गीत है, रस वेदनाओं का गीत है, रस वेदनाओं का, पीर की संवेदनाओं का, पीर की संवेदनाओं का गीत है, रस वेदनाओं का गीत है, रस वेदनाओं का। और पहला बंद आप सभी को समर्पित करती हूँ, सुनिएगा। और सुनिएगा कि लाखों की भीड़ में भी हो इंसान, पर मन का एक कोना होता है जहां वो बिल्कुल अकेला होता है। सुनिएगा। जगमगाता है जगत पर है अंधेरों का सघन वन, जगमगाता है जगत पर है अंधेरों का सघन वन, भाग्य के अंतस पटल का हाय से उजड़ा है उपवन, भाग्य के अंतस पटल का हाय से उजड़ा है उपवन, है निमंत्रण प्रार्थनाओं का, है निमंत्रण प्रार्थनाओं का गीत है, रस वेदनाओं
से हम यहाँ तक आ गए हैं, मीत की मृदु कामनाओं का, मीत की मृदु कामनाओं का गीत है रस वेदनाओं का, गीत है रस वेदनाओं का। और इस गीत का अंतिम बंद, पीर में उल्लास के पद याद करके गा रही हूँ, बढ़ रही तृष्णा हृदय की जो से समझा रही हूँ, बढ़ रही तृष्णा हृदय की जो से समझा रही हूँ, स्वप्न साधा कल्पनाओं का, स्वप्न साधा कल्पनाओं का गीत है रस वेदनाओं का, गीत है रस वेदनाओं का। बहुत बहुत आभार आप सभी का, बहुत बढ़िया।